94 इस चैनल में आपका स्वागत है। वेंटिलेशन टॉपिक के ऊपर CMR से रिलेटेड और एक वीडियो लेके आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। जैसे कि मैंने इससे पहले वाले वीडियो में कहा था, वेंटिलेशन से रिलेटेड CMR पार्ट एवं टेक्निकल पार्ट एज वेल एज न्यूमेरिकल पोर्शन जो है वेंटिलेशन का, ये तीनों पार्ट को जो है कवर किया जाएगा। तो वेंटिलेशन के दूसरे वीडियो पे आपका स्वागत है और आने वाले वीडियोज़ और भी आकर्षक होंगे। तो टेक्निकल एवं न्यूमेरिकल पार्ट कराने से पहले CMR में दिए गए प्रोविजंस का डिस्कशन बहुत ज़रूरी होती है। तो इसी नक्शे कदम पर आज CMR 154 फॉलमाइंस रेगुलेशन 2017 के 154 रेगुलेशन नंबर 154 में, जो कि मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर एंड इट्स ड्राइव एंड फिटिंग से रिलेटेड है, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। तो मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर जो है अंडरग्राउंड बिलो ग्राउंड माइंस में इसलिए प्रोवाइड करना है ताकि जो वेंटिलेशन सिस्टम है, तो जैसे कि पिछले रेगुलेशन नंबर स्टैंडर्ड ऑफ वेंटिलेशन 153 में बताया गया है कि हम लोग को स्मोक इनफ्लेमेबल गैस को डाइल्यूट करना, स्मोक को निकालना, हीट एंड ह्यूमिडिटी को घटाने के लिए वेंटिलेशन का रिक्वायरमेंट रहता है। तो उस वेंटिलेशन को बिलो ग्राउंड माइंस में, जो कि कोई माइंस 100 मीटर, 200, 300, 400 मीटर, इवन द डीपेस्ट माइन 6 किलोमीटर, अराउंड 6 किलोमीटर है रॉबिन्सन डीप। तो इतने डीप डेप्थ में हमको जब वेंटिलेशन प्रोवाइड करना है तो हमको जो है मैकेनिकल मीन्स का यूज़ करना पड़ेगा। नेचुरली जो है वो इतना डेप्थ तक वेंटिलेट नहीं हो सकता है। नेचुरल वेंटिलेशन का बारे में भी हम लोग डिस्कशन करेंगे और उसके न्यूमेरिकल्स का भी सॉल्यूशन सॉल्व करेंगे, तरीका क्या रहेगा वो भी बताएंगे आने वाले वीडियोस में। तो अभी के लिए जो है नेचुरल वेंटिलेशन एक सर्टेन डेप्थ तक जो है काम करता है, 10 मीटर, 15 मीटर या 20 मीटर, डिपेंडिंग ऑन द टेरेन ऑफ द एरिया वेयर द माइंस आर सिचुएटेड। एडिट सिस्टम में कर रहे हैं तो वहाँ थोड़ा बहुत फ़ायदा होता है नेचुरल वेंटिलेशन का, तो वो एक्स्ट्रा अलग मैटर हो गया। लेकिन यूजुअली जो है हम लोग को जो है अंडर बिलो ग्राउंड माइंस में एज पर CMR नॉर्म्स वी हैव टू प्रोवाइड मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर। तो ये कैसा होगा? एवरी मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर इन माइन शैल बी कैपेबल ऑफ प्रोड्यूसिंग एडुक्वेट वेंटिलेशन इन द माइन और पार्ट देयर। एडुक्वेट वेंटिलेशन जो है प्रोवाइड करेगा, जो कि उस स्मोक को क्लियर करने के लिए रिक्वायर्ड है। अगर इनफ्लेमेबल गैस का एक्यूमुलेशन होता है या निकलता है फिर से, तो उसको डाइल्यूट करने के लिए सफिशिएंट हो। एंड शैल बी इंस्टॉल्ड ऑन द सरफेस एट ए डिस्टेंस नॉट लेस देन 10 मीटर फ्रॉम द ओपनिंग ऑफ द शाफ्ट। और शाफ्ट का जो है 10 मीटर, शाफ्ट का ओपनिंग से 10 मीटर की दूरी में रहेगा मिनिमम डिस्टेंस। एंड एट एनी पॉइंट, किसी भी समय पर जो है किसी भी पॉइंट से 10 मीटर दूरी में रहेगा। एंड प्रोवाइडेड दैट द प्रोविजन ऑफ द शाफ्ट रेगुलेशन इन so far as they required to make the installation manual ventilator distance not less than 10 meter from the opening of the shaft shall not apply to mechanical ventilator installed on the surface before 24th October of 1957। 1957 का 24th October, डे ऑफ अक्टूबर का पहले यदि कोई इंस्टॉल हुआ है मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर, दे इन दैट केस दिस प्रोविजन जो है सब रेगुलेशन 154 का सब रेगुलेशन 1 का जो प्रोविज़न है 10 मीटर का मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए, वो लागू नहीं होता है। ऐसा बहुत सारा रेगुलेशन है जहाँ पर एक सर्टेन डेट दिया है जिसके पहले जो भी इंस्टॉल था उसमें ये नए रेगुलेशन लागू नहीं होता, या फिर उसको एक समय दिया जाता है कि 2 साल के अंदर या 1 साल के अंदर जो है कुछ चेंज कर लेना है। तो समय समय पर इस बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। सब रेगुलेशन नंबर 2, if electricity is used for the driving and the mechanical ventilator, electrical energy shall be supplied to the drive motor of the ventilator through separate circuit। उसको जो है सेपरेट सर्किट से देना पड़ेगा from main distribution point at the mine।
मेन डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट से सेपरेट सर्किट में के द्वारा जो है मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर को जो है प्रोवाइड किया जाएगा पावर सप्लाई, अगर इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड है, जो कि ज़्यादातर केस में इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड ही होता है। तो इफ एवरी बिलो ग्राउंड माइन इन एवरी बिलो ग्राउंड माइन वेयर टू डिफरेंट सोर्सेस ऑफ पावर टू द मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर शैल बी प्रोवाइडेड। तो जब भी हम लोग बिलो ग्राउंड माइन में वो प्रोवाइड करेंगे, मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर देंगे, तो उसमें जो है मिनिमम जो है 2 सोर्सेस हो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने के लिए। मतलब अगर 2 सोर्सेस हो जाएगा तो एट ए टाइम दोनों नहीं जाएगा, तो अपना जो है काम जो बिलो ग्राउंड माइंस में वर्कर्स काम कर रहे हैं उन लोगों को जो है दिक्कत कम जाएगी। मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर ऑलवेज रनिंग विल बी इन रनिंग कंडीशन। There shall be provided and maintained at every main mechanical ventilator a recording instrument to continuously register the pressure developed। जो प्रेशर गज जो है ये जो जैसे कि ये आप पिक्चर में देख पा रही है, डीसी है, डाउन का शाफ्ट, ये है आपका शाफ्ट में एग्जॉस्ट टाइप जो है मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर लगा रहता है। इसी मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर के 2 बाहर का और अंदर का जो प्रेशर डिफरेंस है उसको मेजरमेंट करने के लिए प्रेशर गज प्रोवाइड किया जाता है। तो वही इसमें बताया गया है कि एक मेंटेन किया जाएगा मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर जहाँ भी प्रोवाइड किया गया है, रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट रहेगा टू कंटिन्यूसली रजिस्टर द प्रेशर डेवलप। जो प्रेशर डेवलप हो रहा है उसको जो है मॉनिटर करने के लिए एवरी मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर शैल बी सो डिजाइन इंस्टॉल्ड एंड मेंटेन दैट द करंट ऑफ एयर कैन बी रिवर्स व्हेन नेसेसरी। अब ये रिवर्स वाला जो कंडीशन है वो मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा। जैसे ये डाउन का शाफ्ट है, ये आपका शाफ्ट है, इन बिटवीन जो है माइंस जो है चला हुआ है, बहुत एक्सटेंसिव मान लीजिए वर्किंग हुआ है, इधर एक्सटेंसिव वर्किंग हुआ है, तो हवा जो है इधर से आके इधर से होके निकलता है। तो अगर हम लोग अच्छा से देखें तो रिवर्सल ऑफ एयर करंट को हम समझने के लिए पहले समझते हैं हमारा जो है एयर फ्लो कैसे हो रहा है। ये डाउन का शाफ्ट है, ये अप का शाफ्ट है। तो डाउन का शाफ्ट से हवा जो है 2 इनटेक, एक ट्रैवलिंग रोड के रूप में यूज होता है, एक एचआर हॉलेज रोड और एक ट्रैवलिंग रोड के रूप में यूज होता है। मेनली जो नॉर्मल सेटअप रहता है बिलो ग्राउंड माइंस का मैं एक बता रहा हूँ। ये पैनल्स है, इंडिपेंडेंट पैनल्स। तो नॉर्मल एयर फ्लो क्या रहता है, इसमें गया हवा, फिर इसको जो है इधर से रिटर्न होके यहाँ से रिटर्न होके इधर से एयर क्रॉसिंग डाल के ये रिटर्न में हम लोग उसको भेज देते हैं। तो ये इस तरीके से जो है एयर डिस्ट्रीब्यूट होता है इनटेक और रिटर्न में। तो इन केस ऑफ फायर, अब फायर कहाँ पर, अगर इस जगह पे फायर हो, यहाँ पर फायर हो, तो वी डोंट नीड टू एनी रिवर्सल, डूइंग एनी रिवर्सल। बट अगर यहाँ पर हो इस जगह पे कोई फायर का इंसिडेंट हो, तो ये क्योंकि बहुत ज़्यादा नज़दीक है डाउन का शाफ्ट का, तो इस केस में अगर हम इसको सेम प्रोसेस में जाने देंगे तो ये पूरा जो है पैनल्स में फैल जाएगा। एट द सेम टाइम पूरा माइंस में जो ये आग फैलते हुए रिटर्न से गैस निकले। इन सब केसेस में हमको जो है सबसे इजी है टू कंट्रोल दिस फायर एंड टू लिमिट द स्प्रेड ऑफ द फायर। क्या करना है अपने को इन दैट केस, जो फैन रेट में फैन बैठ रहता है इसका जो है सर्किट को चेंज करके इसको जो है रिवर्स कर देना है। नॉर्मली जो है जो कि एग्जॉस्ट में था, जो कि एग्जॉस्ट सेटअप में था, एग्जॉस्ट फैन था जो एग्जॉस्ट प्रिंसिपल में काम कर रहा था, उसको फोर्सिंग फैन के रूप में यूज कर देना है। फोर्सिंग फैन यूज़ करने से जो सर्किट है वो पूरी रिवर्स हो जाएगी। तो जो है हवा उस केस में अपकस से इन होगा और डाउनकस से हवा एग्जिट होगा। तो ये जो है फायर हम लोग को लिमिट कर लेंगे और इस तरीके से हम लोग को जो है फायर को कंट्रोल करने में सहायता मिलेगी।
इसलिए हम लोग को जो है रिवर्सल हो ऐसा व्यवस्था करके रखना है। So every mechanical ventilator shall be so designed, installed and maintained that the current of air can be reversed whenever necessary. At every shaft incline and ordinarily used for lowering or raising the person or materials where a mechanical ventilator is installed, there shall be provided a properly constructed air lock. वहाँ एक एयर लॉक का प्रोवाइड किया जाएगा, जहाँ पर जिस शाफ्ट में लोअरिंग और रेजिंग करने के लिए यूज होता है पर्सन या मटेरियल को, एंड वेयर ए मैकेनिकल वेंटिलेटर इज यूज, जहाँ पर मैकेनिकल वेंटिलेटर लगा हुआ रहता है वहाँ पर जो है प्रॉपरली कंस्ट्रक्टेड एयर लॉक रहेगा, जैसे जर्मन टाइप का यूज़ होता है एयर लॉक ना। इन दिस फिगर कहाँ एयर लॉक रहेगा, इसमें इस शाफ्ट में, आपका शाफ्ट में जो है हम लोग का फैन है, मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर लगा हुआ, यहाँ जो है एयर लॉक का व्यवस्था रहेगा। ये हेड गियर पुली है, हेड गियर पुली में जो वायर गया है, अगर इसमें जाना आना है तो ये जो है पूरा एक सेटअप रहेगा ऐसा, अगर स्क्वायर तो स्क्वायर या सर्कुलर तो सर्कुलर। इसमें जो पार्ट खुला हुआ रहेगा वो सिर्फ डोली का साइज़ का जो है, जो केज है केज साइज़ का रहेगा, और यहाँ एक कवर रहेगा जो जैसे डोली अप होता है वो कवर उसके साथ डोली का जो अपवर्ड पार्ट है, चेन केज है, इसमें अटैच होके ये कवर ऊपर उठ जाएगा साथ में ही, और जैसे डोली नीचे जाएगा तो ये उसमें कवर अप हो जाएगा, और इसी तरीक़े से वो एयर लॉक का सिस्टम बना रहेगा। Restrictions on installation of main mechanical ventilator below ground, that is the booster fan। इसके बारे में इसमें हमको जानकारी मिलेगा रेगुलेशन नंबर 150 में 5 में। एवरी सीम और फायरी सीम और गैसी सीम ऑफ 2nd degree और 3rd degree following provisions shall have effect in relation to the installation below ground booster or below ground of booster fan, namely no booster fan shall be installed below ground in the mine unless the manager is satisfied। मैनेजर सेटिस्फाइड जब तक ना हो तब तक जो है वहाँ कोई भी बूस्टर फैन जो है इंस्टॉल नहीं करना बिलो ग्राउंड माइन में, एज ए रिजल्ट ऑफ सर्वे ऑफ वेंटिलेशन ऑफ एवरी पार्ट ऑफ द माइन लिएबल टू बी अफेक्टेड, दैट सच इंस्टॉलेशन इज नेसेसरी और एक्सपीडिएंट फॉर द प्रॉपर वेंटिलेशन ऑफ द माइन एंड दैट इट शुड बी इंस्टॉल्ड। ऑप्शन बी 7 days period notice of every such installation under clause A together with particular for the survey aforesaid shall be sent to regional inspector for the permission। 7 days prior नोटिस देना पड़ेगा हम लोग को, और वो जो सर्वे जो है वो भी उसको अटैच करना है, इसका परमिशन कॉपी नोटिस देने के साथ, नोटिस का कॉपी के साथ सर्वे को जो है प्रोवाइड करना है। और इस फॉर द पर्पज ऑफ दिस रेगुलेशन ये क्लैरिफाई किया गया, शिफ्टिंग ऑफ बूस्टर फैन इज ऑल्सो इज लाइक इंस्टॉलेशन ऑफ बूस्टर फैन। रीजनल इंस्पेक्टर में एट एनी टाइम ये बाय ऑर्डर इन राइटिंग क्या कर सकता है, बूस्टर फैन का जो इंस्टॉलेशन जहां है बिलो ग्राउंड में उसको डिसकंटिन्यू कर सकता है। इंस्टॉलेशन मेंटेनेंस ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर इन एवरी बिलो ग्राउंड माइन वेयर ए बूस्टर और ऑक्सिलरी फैन इज इलेक्ट्रिकली ड्रिवन द ड्राइव मोटर अनलेस इट इज सो कंस्ट्रक्टेड इंस्टॉल्ड ऑपरेटेड इन मेंटेन सो एज टू प्रिवेंट द रिस्क ऑफ ओपन स्पार्किंग शैल नॉट बी प्लेस्ड इन रिटर्न इन ए रिटर्न एयर। रिटर्न एयर में जो है बूस्टर या ऑक्सिलरी फैन को हम इंस्टॉल नहीं करेंगे। इंस्टॉलेशन एंड मेंटेनेंस ऑफ एवरी मैकेनिकल वेंटिलेटर एंड बूस्टर फैन शैल बी सुपरवाइज्ड एंड कंट्रोल्ड बाय कॉम्पिटेंट पर्सन अपॉइंटेड फॉर द पर्पज। अब जो कॉम्पिटेंट पर्सन अपॉइंटेड फॉर मेंटेनेंस ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर बूस्टर फैन शैल एट वंस एटलीस्ट इन एवरी 7 days 7 दिन में क्या करेगा, एग्जामाइन एवरी मैकेनिकल वेंटिलेटर बूस्टर फैन इन यूज एंड शैल रिकॉर्ड द रिजल्ट ऑफ सच एग्जामिनेशन। उस जो है उसमें जो है कोई डिफेक्ट सीरियस डिफेक्ट देखा गया कि नहीं, सच एग्जामिनेशन शैल विदाउट डिले बी ब्रॉट टू द नोटिस ऑफ द मैनेजर। अगर इंस्पेक्शन में कुछ डिफेक्ट मिला है उसको जो है तुरंत जो है नोटिस ऑफ द मैनेजर का नोटिस में लाना है। एक्सेप्ट इन इमरजेंसी नो पर्सन शैल स्टार्ट स्टॉप रीस्टार्ट रिमूव और एनी वे will alter, repair or interfere with the ventilator or booster fan except by or on the
written authority of the manager or other official authorized in writing in this behalf। तो बिना ऑथराइजेशन के कोई भी व्यक्ति बूस्टर या ऑक्सीजन फैन को स्टार्ट, स्टॉप, रीस्टार्ट या रिमूव नहीं करेगा या ऑल्टर नहीं करेगा या रिपेयर और इंटरफेयर नहीं करेगा। अगर इमरजेंसी है वो उस केस को छोड़ दे। अगर रिटन अथॉरिटी दिया गया है तो उसमें क्लियरली स्पेसिफाई द कंडीशंस अंडर व्हिच ए वेंटिलेटर और बूस्टर फैन शैल बी स्टार्टेड, स्टॉप्ड और रीस्टार्टेड। किस कंडीशन में उसको स्टार्टेड, रीस्टार्टेड करना है या स्टॉप करना है, एंड द पीरियड फॉर व्हिच इट कैन बी स्टॉप, कितना देर के लिए उसको स्टॉप किया जा सकता है, एंड प्रोसीजर फॉर रिमूवल एंड रिपेयर एंड ऑल्टरेशंस इंटरफेरेंस विद द सच फैन। सारा चीज़ उसमें लिखा रहेगा। पर्टिकुलर्स ऑफ एवरी ऑल्टरेशन और एंड एवरी स्टॉपेज इंक्लूडिंग एनी स्टॉपेज बियॉन्ड कंट्रोल together with the duration thereof shall be recorded by the competent person appointed under this regulation in a bound paged book kept for the purpose। In every mine in which the mechanical ventilator in use, the quantity of air shall once at least in every 14 days, 14 दिन में जो है shall be measured। 14 दिन में जो है एयर क्वांटिटी मेजरमेंट होगा। इन कहाँ होगा, व्हाट आर द प्लेसेस जहाँ पर हम लोग एयर क्वांटिटी मेजरमेंट करेंगे। इन एवरी मेन इंटेक एंड रिटर्न एयरवे ऑफ एवरी सीम सेक्शन एज नियर एज प्रैक्टिकेबल टू द एंट्रेंस ऑफ द माइंस। एंड माइंस का एंट्रेंस में जितना नज़दीक हो सके वहाँ मेन रिटर्न मेन इंटेक में जो है हम लोग एयर क्वांटिटी देखेंगे। एवरी स्प्लिट नियर एज प्रैक्टिकेबल टू द पॉइंट एट विच द स्प्लिट कॉमेंसेस, जहाँ से स्प्लिट हो रहा जस्ट उस जगह पे जितना सामने हो सके। In every ventilator district as near as practicable to the point where the air is subdivided at the end of a split and also where it enters the first working place, जहाँ फर्स्ट वर्किंग प्लेस में घुस रहा है वहाँ पर। and any other point the regional inspector may by and order in writing specify and the measurement referred to in clause A shall be entered in a bound paged book kept for the purpose, provided that in fiery seam, non-fiery seam or gaseous seam of the first degree it shall be sufficient to take the air measurement once in every 30 days। फायरी सीम नहीं है या फर्स्ट डिग्री का सीम है तो इन दैट केस हम लोग 30 दिन में उसका एयर क्वांटिटी मेजरमेंट ले सकते हैं। अनलेस डिग्री 2, डिग्री 3 एंड फायरी सीम के केस में 14 दिन में हमको जो है एयर क्वांटिटी सर्वे करना है, कहाँ कितना है, स्प्लिट में कितना, जहाँ से ये हो रहा बाइफर्केशन हो रहा या सब डिवाइड हो रहा वहाँ पर कितना है, प्लस क्या बोलता है इसको मेन इंटेक मेन रिटर्न में कितना है। द मेजरमेंट रेफर्ड टू इन रेवोल्यूशन 8 shall be also be taken अगर and recorded whenever system of ventilation is so altered as to substantially affect or likely to affect the ventilation of the mine। Standing orders: the manager of every mine in which the main mechanical ventilator other than an auxiliary fan is installed shall submit within a period of 30 days of the installation of to the regional inspector। auxiliary fan जोड़ के अगर बूस्टर फैन कोई इंस्टॉलेशन होता है उसको जो उसका इन्फॉर्मेशन जो है 30 डेज के अंडर में रीजनल इंस्पेक्टर को देगा। एंड स्टैंडिंग ऑर्डर स्पेसिफाइंग द एक्शन that shall be taken with respect to the withdrawal of person from the mine or part thereof in the event of stoppage of the ventilator। वेंटिलेटर अगर स्टॉप हो जाता है उस केस में अदर जो एक्शन स्पेसिफाइंग स्टैंडिंग ऑर्डर्स जो रहेगा, जो एक्शन जो जिसमें लिखा रहेगा कि जिसमें माइंस में अगर वो मेन मैकेनिकल फैन में बूस्टर फैन अगर स्टॉप होता है कोई कारण से तो उस केस में विड्रॉल ऑफ पर्सनस को कैसे करना है, ये सारा एक्शंस के बारे में स्पेसिफाई किया रहेगा। वो स्टैंडिंग ऑर्डर जो है मैनेजर बनाएंगे। एंड द रीजनल इंस्पेक्टर में बाय एन ऑर्डर इन राइटिंग अप्रूव द स्टैंडिंग ऑर्डर रेफर्ड इन सब रेगुलेशन 1 आइदर इन द फॉर्म सबमिटेड टू हिम और विथ which such additions and alterations as he may think fit, and the standing orders so approved shall be enforced at the mine। A copy of the standing orders in English and other local language understood by majority of the person employed in the mine shall be displayed at conspicuous places in the mine and both above and below ground।